हेलो एवरीवन। एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है इस अबाउट एग्जामिनेशन सेशन में। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम जानेंगे कि आज की जो रेलवे ने वैकेंसी निकाली है आरपीएफ एग्ज़ाम के लिए, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के लिए या रेलवे प्रोटेक्शन स्पेशल फोर्स के लिए 2018 के लिए, तो उसको हम देखेंगे आज। उसमें हम उसका फॉर्म कैसे भर सकते हैं, बिल्कुल स्टार्टिंग टू एंड तक जानेंगे कि उसका फॉर्म कैसे भरने, उसकी एलिजिबिलिटी के बारे में भी हम थोड़ा सा बात कर लेंगे और वैकेंसी क्या और लास्ट डेट के बारे में भी हम थोड़ा सा बात कर लेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आरपीएफ रिक्रूटमेंट ऑफ फॉर द पोस्ट ऑफ कांस्टेबल आरपीएफ 01/2018। तो हम यहाँ पर किसके लिए, कांस्टेबल के लिए अभी फ़िलहाल बात करेंगे। हम आपको एसआई का भी फॉर्म भर कर दिखाएंगे कि आप कैसे एसआई का फॉर्म भरेंगे जिससे कि आपसे कोई गलती ना हो और आप अच्छी तरीके से फॉर्म अप्लाई इस पोस्ट के लिए कर सकें। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। यहाँ पर देख, सबसे पहले जो आपका फ्रंट पेज है यहाँ पर दिया गया है कि इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, कि 1 तारीख से आपका एप्लीकेशन या आप अप्लाई कर सकते हैं और 2 जुलाई यहाँ पर क्या है, 2 जुलाई आपके लिए लास्ट डेट दी गई फ़ी पेमेंट की। ये ऑनलाइन फ़ी पेमेंट की है। आप 5 तारीख तक भी फीस जमा कर सकते हैं, लेकिन क्या है वो ऑफलाइन पेमेंट है, ऑफलाइन फ़ी जमा कर सकते हैं। और रजिस्ट्रेशन करने की लास्ट डेट क्या है, करने की लास्ट डेट 30 जून 2018 रखी गई है। और फिर बाद में क्या है, 7 जुलाई 2018 आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, लास्ट डेट और फोटो अपलोड एंड फाइनल सबमिशन के लिए कितनी 7 जुलाई रखी गई है। और यहाँ पर आप इसी पेज पर ही आप लेफ्ट साइड देख सकते हैं, यहाँ पर वैकेंसीज़ की डिटेल दी गई हुई है और एलिजिबिलिटी के लिए दी गई है कि कांस्टेबल के लिए कितनी एलिजिबिलिटी चाहिए, ये सब दिया गया है। आपको कैसा क्या मेजरमेंट है, फिजिकल मेजरमेंट क्या है, ये सब दिया गया हुआ है। यहाँ पर आपको एग्ज़ाम फ़ीस भी लिखी हुई है यहाँ पर कि एग्ज़ाम फ़ीस एसआई के लिए कितनी है और कांस्टेबल के लिए भी कितनी फ़ीस लगनी है, और हाउ टू अप्लाई यहाँ पर पूरा स्टार्टिंग से एंड तक पूरा प्रोसेस दिया गया है, जो मैं आपको विजुअल तरीके से बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर एक और ख़ास बात है कि जो भी कैंडिडेट, यानी कि जो फीमेल कैंडिडेट, यहाँ पर आप ब्लैक बॉक्स में देख सकते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि रजिस्ट्रेशन फॉर फीमेल कैंडिडेट्स ऑलरेडी अप्लाइड इन नोटिफिकेशन नंबर 01/2016। मतलब जो भी फीमेल कैंडिडेट हैं जिन्होंने 2016 को अप्लाई किया है, वो यहाँ पर क्लिक करके आप उसको फॉर्म को भर सकते हैं। जो भी मॉडिफिकेशन है वो यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आप नए एप्लीकेंट है या नए तरीके से अगर आप अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या है, आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे लॉगिन करना होगा। तो चलिए लॉगिन करते हैं यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर। आप देखते हैं यहाँ पर क्या दिया, ग्रुप ए, ग्रुप बी, ग्रुप सी, ग्रुप ई और ग्रुप एफ, यानी कि 6 ग्रुप में बांटा गया है। यहाँ पर आपको जिस भी ग्रुप से भरना है आप भर सकते हैं। ग्रुप का मतलब कोई स्पेसिफिक पोस्ट नहीं है, ग्रुप का मतलब रीजन से है। यहाँ देख लीजिए, यहाँ पे ऐसे लिखा है ग्रुप ए में SR, SWR और SCR, ऐसा मतलब साउथ रीजन है, साउथ वेस्ट रीजन है और साउथ सेंट्रल रीजन है। यहाँ पर आप उसका एब्रेविएशन देख सकते हैं, फुल फॉर्म देख सकते हैं। CR से मतलब सेंट्रल रेलवे है, ER से ईस्टर्न रेलवे है, ECOR से ईस्ट कोस्ट रेलवे है, और यहाँ ECR से मतलब है ईस्ट सेंट्रल रेलवे। इस तरीके से ये पूरा दिया गया है, इसलिए आप किसी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और ग्रुप F क्या दिया गया है, RPSF मेल कैंडिडेट के लिए है केवल के रेलवे प्रोटेक्शन स्पेशल फोर्स। स्पेशल फोर्स का मतलब क्या है, यहीं पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि स्पेशल फोर्स का मतलब कि आपको कहीं भी ऑल इंडिया में जॉब के दौरान कहीं भी ऑल इंडिया में आपको भेजा जा सकता है। आपको कहीं भी बोला जा सकता है कि चलिए आप यहाँ पर आप जॉब करिए। और जो आरपीएफ के लिए है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के लिए, तो उसमें क्या आपको किसी एक स्पेसिफिक जोन में ही या आपको जॉब करनी होगी, जिससे कि आप वहीं पर सेटल हो सकते हैं, कि अच्छा अपना घर परिवार बना सकते हैं वहीं से, क्योंकि आपको ऑल इंडिया ट्रेवल करना नहीं पड़ेगा। और आरपीएसएफ में आपको कहीं भी आप उसके लिए आपको उसको आप जॉब के लिए आपको भेजा सकता है या आपको उस रीजन में लगाया जा सकता है। तो चलिए हम देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर भरने वाला हूँ कौन सा, ग्रुप भी भरना चाहता हूँ। और आपका जो भी जिस भी रीजन का मन हो, आपका जहाँ भी भरना चाहते हैं आप वहाँ भर सकते हैं। तो मैं यहाँ ग्रुप बी के लिए भर रहा हूँ। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, आप इंस्ट्रक्शन को अच्छी तरीके से पहले पढ़ लीजिए कि क्या क्या इंस्ट्रक्शन है, कैसे आपको अप्लाई करना है। जैसे कि आवेदन जमा करने के बाद उम्मीदवार में
उल्लिखित किसी भी विवरण को चयनित जोनल ग्रुप ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को 250 रुपीज़ का संशोधन शुल्क का भुगतान करके बदल सकते हैं। इस तरह के संशोधन केवल 2 बार किए जा सकते हैं, यानी कि आप 2 बार आप उसको फॉर्म को दोबारा से मॉडिफाई कर सकते हैं और 2 बार के बाद नहीं, और हर बार आपको 250 रुपये यानी 250 रुपीज़ आपको पे करने होंगे, जो कि नॉन रिफंडेबल है। इस चीज़ का आप बिल्कुल से याद रखें, इसलिए आप गलती कोई भी ना करें, एक बार में ही पूरा सही फॉर्म अप्लाई करें। इसलिए सभी इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेने के बाद आपको यहाँ पर सीधे चेक बॉक्स में चेक करना है दोनों में, और यहाँ पर आपको क्या कर देना है, सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद एक नया पेज आएगा रजिस्ट्रेशन का, तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कर देना है। देख लीजिए यहाँ पर आप किस पोस्ट के अप्लाई कर रहे हैं, रिक्रूटमेंट फॉर द पोस्ट ऑफ कांस्टेबल। यहाँ पर आप कांस्टेबल पोस्ट के लिए अप्लाई करें, इसलिए यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है ग्रुप बी, जो आपने चूज़ किया है वही आएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना नाम भर देता हूँ फटाक तुरंत से। नाम के भरने के बाद आप पूछ रहे हैं दोबारा नाम भरें, यहाँ पर दोबारा नाम अपना टाइप कर दीजिए। नाम के बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछ रहा है, तो चलिए यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ भर देते हैं। डेट ऑफ बर्थ आप चुन लीजिए, आपको डेट ऑफ बर्थ क्या भरनी है, यहाँ पर से आप भर सकते हैं उसकी डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आप ले सकते हैं। उसके बाद आपका जेंडर पूछ रहा है, आप मेल। आप आधार कार्ड की स्थिति क्या है, आई हैव आधार कार्ड। आपको आधार नंबर यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो क्या है, यहाँ पर आप अपना आधार नंबर भर दीजिए, जो भी आपका आधार नंबर है। चलिए यहाँ पर आप पिता का नाम भर दें। आपके मार्कशीट में सब लिखा होगा, जैसा आपकी मार्कशीट में है वैसे ही इसको भरें, क्योंकि कोई दिक्कत ना हो फ्यूचर में वेरिफिकेशन में, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का आपका नंबर आए। फादर नेम भरने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको अपना मदर नेम या माता का नाम भर देना है, और वही ध्यान रखें वही भरें यहाँ पर जो आपकी मार्कशीट पर दिया गया है, जिससे कि फ्यूचर में कोई दिक्कत ना हो। उसके बाद यहाँ पर अपना आपका 10th यानी मैट्रिकुलेशन का रोल नंबर डाल देना है। तो जो आपकी मार्कशीट में लिखा होगा या आपके पास जो भी सर्टिफिकेट है हाई स्कूल का उसमें लिखा होगा, तो उससे देखकर आपको यहाँ पर लिख देना है या टाइप कर देना है। चलिए उसके बाद क्या आता है, आपको पासिंग ईयर भरना है। आपने कब इसका एग्ज़ाम पास किया है, तो यहाँ पर आपको पासिंग ईयर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है, जो भी आपके पास मोबाइल नंबर हो आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका करना है मोबाइल नंबर की पुष्टि करना है यहाँ पर, यानी कि दोबारा से आपको टाइप करना है। तो चलिए यहाँ पर आप दोबारा से मोबाइल नंबर टाइप कर दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, आप एक ईमेल आईडी, वैलिड ईमेल आईडी जो भी आपके पास हो वो ईमेल आईडी डाल देना है। ध्यान रहे ये वर्किंग ईमेल आईडी हो और ये वही ईमेल आईडी हो जो काम कर रही हो। आपको वही ईमेल आईडी चूज़ करनी है, जिससे कि फ्यूचर में आपके जो भी कम्युनिकेशन हो या जो भी गाइडलाइन या जो भी आपके पास जानकारी आए वो आपके पास आए, कोई दिक्कत ना हो, आपको सभी चीज़ आसानी से मिल जाए। यहाँ पर ईमेल आईडी को फिर से टाइप करना है, तो आप फिर से यहाँ पर उसको टाइप कर लीजिए और अच्छी तरीके से टाइप कीजिए, कोई गलती यहाँ पर नहीं होनी चाहिए, मैच करनी चाहिए दोनों ईमेल आईडी, जिससे कि आपको फ्यूचर में जो भी कम्युनिकेशन या जो भी आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन आए तो आपको यहाँ पर आसानी से मिल जाए। चलिए उसके बाद आपको क्या करना है, कैप्चा डाल देना है, जो भी जैसा भी हो, स्मॉल लेटर तो स्मॉल लेटर में हो तो स्मॉल लेटर, और अगर कैपिटल लेटर में हो तो आपको कैपिटल लेटर में टाइप कर देना है। कैप्चा टाइप करने के बाद आपको क्या है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है, स्क्रॉल करके, और यहाँ पर क्या करना है, आई हियर बाय डिक्लेयर, यानी आपको यहाँ पर कुछ डिक्लेरेशन है, यहाँ पर आपको चेक बॉक्स में चेक कर देना है। और यहाँ पर क्या कर देना है, अगर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन आपने सही फिलअप की हुई है तो यहाँ पर आपको क्या कर देना है, क्लिक हियर टू कंटिन्यू, यानी जारी रखने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और नेक्स्ट पेज में चलता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद आपको कुछ ऐसा पेज खुलकर सामने आपका आएगा, जिसमें आपकी पूरी डिटेल दी हुई होगी। तो उसमें क्या करना है, यहाँ पर आपको यहाँ पर जो नीचे 2 चेक बॉक्स दिए गए हैं उसमें क्या है, आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है, आई हैव कन्फर्म दैट ऑल द, यहाँ पर मतलब आप सब कुछ कंफर्म करना चाहते हैं। अगर आप इसमें कुछ बदलाव चाहते हैं तो यहाँ पर आप इस नीचे वाले चेक बॉक्स में क्लिक करके आप बदलाव यहाँ पर भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपके द्वारा मैं जानता हूँ कि आपने ये सब सही या अच्छे तरीके से सब कुछ देखकर भरा हुआ है, तो यहाँ पर
आप इसी चेक बॉक्स पे क्लिक करके आप आगे बढ़ सकते हैं। चलिए चेक बॉक्स में क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर क्या सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको ये पेज नेक्स्ट पेज पर रीडायरेक्ट हो जाएगा। तो चलिए थोड़ा वेट करते हैं, यहाँ पर रीडायरेक्ट हो रहा है। एंड आई होप आपको ये प्रोसेस पूरा समझ में आ रहा होगा, जो जो भी मैं प्रोसेस कर रहा हूँ। और जैसे ही आप रीडायरेक्ट करेंगे तो आपके पास एक क्या है कि आपके आपने जो भी मोबाइल नंबर आपने डाला हुआ है उसमें क्या है, उस पर क्या मैसेज आएगा आपकी कंफर्मेशन कि आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है कांस्टेबल पोस्ट के लिए। तो आपके पास वो कंफर्मेशन भी आपके मोबाइल में आ जाएगी। यहाँ पर थोड़ा सा इंटरनेट स्लो है मेरा, जिस वजह से थोड़ा टाइम लग रहा है आपका। अगर तो आप लोगों को यहाँ पर जो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर ओटीपी भेजी गई थी और ये आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपको जो ओटीपी भेजी गई थी, आपको यहाँ पर उसको दोनों को टाइप कर लेना है। और यहाँ पर नीचे आपको क्या है कैप्चा टाइप कर देना है। उसके बाद क्या कर देना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको ये पेज देखिए, एक मैसेज आया आपके लोगों के लिए कि आपको रजिस्ट्रेशन नंबर ये है और आपकी क्या रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पर आप इसको ऐसे यहाँ पर कॉपी कर लीजिए यहाँ से, या फिर इसको नोट डाउन कर लीजिए, जिससे कि आपको क्या लॉगिन करने में आसानी रहे। या फिर ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपके ईमेल आईडी और आपके फ़ोन नंबर पर भी आ जाएगा, तो वहाँ पर से भी इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ पर वहाँ से भी इसको आप लिख सकते हैं, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। तो चलिए यहाँ पर क्या है एक लॉगिन का बटन दिख रहा है, उस पर क्या है इस पर क्लिक करते हैं और लॉगिन करते हैं और आगे की तरफ आगे का प्रोसेस जो है वो पूरा करते हैं। तो लॉगिन क्लिक करने के बाद अगर आपको ये पेज रीडायरेक्ट कर देता है अगर आपके होम पेज पर, तो वहाँ पर आपको टेंशन लेने की बात नहीं कि कोई एरर आ गई, नहीं, एरर वहाँ पर कुछ नहीं आई हुई है। यहाँ पर वहाँ पर एक लॉगिन अगेन का या अगेन लॉगिन का या लॉगिन अगेन का कुछ भी आप जो उसमें लिखा होगा वहाँ से आप क्लिक कर सकते हैं आसानी से और इस पेज पर आप आ सकते हैं। यहाँ पर क्या ये पार्ट सेकंड और थर्ड का रजिस्ट्रेशन पेज है। यहाँ पर से क्या है आगे अपनी जो भी डिटेल्स अभी बाकी रह गई है यहाँ से भर के आप उसको आगे फॉरवर्ड कर सकते हैं। चलिए यहाँ से देख लेते हैं क्या क्या भरना। कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर दिए गए हैं। तो नेशनलिटी यहाँ पर सिटीजन ऑफ इंडिया, रिलीजन्स आप जिस भी रिलीजन से बिलोंग करते हैं उसको क्या है यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर कम्युनिटी आपने जो भी आपको कम्युनिटी आप जिस भी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं उसको सिलेक्ट कर लेना है। अनरिजर्व्ड है या शेड्यूल कास्ट है या शेड्यूल ट्राइब है या ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर है या ओबीसी क्रीमी लेयर है। नॉन क्रीमी लेयर और क्रीमी लेयर को बताना चाहूँगा जिनकी भी इनकम 8 लाख पर एनम से ज़्यादा है वो क्रीमी लेयर में आते हैं और जिनकी कम है वो नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं। तो चलिए यहाँ पर क्या है आपने देखिए यहाँ पर एक नोट आया, आपने नॉन क्रीमी लेयर चुना है। दस्तावेज सत्यापन के दौरान आपको प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा, यानी जब आपको वेरिफिकेशन आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब आपको यहाँ पर क्या है अपना क्या है दस्तावेज सत्यापन के लिए आपको देना होगा। यहाँ पर अपनी कास्ट लिख देनी है, जिस भी कास्ट से आप बिलोंग करते हैं वहाँ पर आप अपनी कास्ट लिख देना। उसके बाद क्या है स्टेट को चुन लेना है यहाँ पर, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। तो चलिए मैं ले लेता हूँ यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वहाँ से आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट ले लेनी है। चलिए मैं डिस्ट्रिक्ट ले लेता हूँ क्या, और यहाँ पर लिखा है क्या आप पूर्व सेवारत हैं, तो यहाँ से उसको भी सिलेक्ट कर लेना है। नहीं, मैं नहीं हूँ। उसके बाद क्या करना है आपको, आप जम्मू कश्मीर के निवासी हैं तो यहाँ से नहीं, आप अगर यस है तो यस कर लीजिए, अगर अदरवाइज नो कर लीजिए। क्या आप भूतपूर्व सेवा के अतिरिक्त केंद्र सरकार के अन्य कर्मचारी भी रहे हैं, तो अगर आप यस तो यस, अदरवाइज नो कर लीजिए। और क्या आप यदि आप रोजगार सूचना पैरा नंबर 4 मापदंडों का मिलान करते हैं या आप आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं, तो क्या करना है आपको यहाँ पर सुविधा का लाभ उठाना चाहता है तो यहाँ पर आप यस करना चाहते हैं और क्या यहाँ पर नो कर, अदरवाइज नो कर दीजिए। और क्या है अगर यहाँ से भी आप अगर कुछ रिजर्वेशन चाहते हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ पर यस कर दीजिए। अदरवाइज क्या है यहाँ पर मेन चीज़ क्या है शारीरिक मापन में छूट लेना चाहते हैं तो क्या है यहाँ पर आप यहाँ पर भी अगर आप यस करना चाहते हैं तो यस कर दीजिए, अदरवाइज नो कर दीजिए। उसके बाद क्या करना है रेलवे जोन वरीयता, यहाँ पर आपको रेलवे जोन की वरीयता भरनी है। तो आपने जो भी ग्रुप भरा है उसके हिसाब से ही आपको यहाँ पर वरीयता चूज़ करनी है। तो मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, हाँ सेंट्रल रेलवे ले लेता हूँ यहाँ पर, और वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे, और क्या करना है यहाँ पर वेस्टर्न रेलवे यहाँ पर मैंने चूज़ कर लिया है। उसके बाद क्या करना है आपको यहाँ पर
मैट्रिकुलेशन कुछ 10th की आपको यहाँ पर देनी हुई है कि 10th के बारे में आपकी जानकारी देनी हुई है। तो आपने किससे पास किया, सीबीएसई से, आईसीएसई से, स्टेट बोर्ड से, अदर से। तो स्टेट बोर्ड मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपको यहाँ से फिर स्टेट चूज़ करना है। उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट भर देना है। तो यहाँ पर जहाँ से भी आपने जिस भी डिस्ट्रिक्ट से पास किया तो यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेना है। यहाँ पर 2008 यानी कि पहले से ही सिलेक्ट है, यानी कि आप रजिस्ट्रेशन के टाइम इसको आप भर चुके हैं। यहाँ पर आप क्या करना है, प्रतिशत, यहाँ पर आपके पास परसेंटेज था तो यहाँ पर आपको क्या है, परसेंटेज चूज़ कर लेना है। और यहाँ पर जितना भी आपका परसेंटेज आया हो यहाँ पर आपको अपना परसेंटेज यहाँ पर फिल कर देना है। तो आपको हाई स्कूल की मार्कशीट में आपको आप वहाँ पर नोट डाउन होगा, वहाँ पर लिख देना है आपको अपना परसेंटेज। तो क्या है कि जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना परसेंटेज लिख देता हूँ। चलिए मैंने परसेंटेज लिख दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर यूज़ यानी आपको यहाँ पर अपनी ग्रेजुएशन की डिटेल डालनी हुई है। ज़रूरी नहीं है यहाँ पर, क्योंकि रेड स्टार नहीं लगा हुआ है। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप डालना चाहते हैं, अदरवाइज़ नहीं डालना चाहते हैं। चलिए छोड़ देते हैं इसको। अन्य योग्यता क्या है, आपके पास अगर कोई अदर क्वालिफिकेशन हो तो यहाँ पर भी डाल सकते हैं। उसके बाद क्या है, उसके बाद आपकी क्या है, अदर डिटेल्स यहाँ पर मांगी हुई। अन्य विवरण क्या, मदर टंग, आपकी मातृभाषा को, जो भी आपकी मातृभाषा हो यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर तो मेरी क्या है, हिंदी है, तो मैं यहाँ पर हिंदी चूज़ करूँगा। और यहाँ पर क्या परीक्षाएँ, तो अंग्रेजी के अलावा अन्य भाषा, यानी कि अंग्रेजी तो आपके पेपर में आएगी ही आएगी, इंग्लिश से पेपर आएगा ही आएगा। उसके अलावा अगर आप कोई चूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर हिंदी चूज़ कर लूँगा। आपका जो भी इच्छा हो, आपके अपने अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन में देख सकते हैं उसके अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हैं। ये कंपलसरी नहीं कि आप हिंदी ही चूज़ करें आप। उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, आपको अपना एड्रेस डाल देना है। एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, पत्राचार का पता। तो यहाँ पर चलिए मैं अपना एड्रेस टाइप कर देता हूँ। यहाँ पर आपको अपना एड्रेस टाइप कर देना है और एड्रेस टाइप कर देना है और पूरा ऊपर से नीचे तक आपको एड्रेस टाइप करना है। तो चलिए मैं एड्रेस यहाँ पर टाइप कर देता हूँ फटाक से, और अच्छी तरीके से आप अपना एड्रेस टाइप करें, जिससे कि भविष्य में आपको कोई दिक्कत ना हो आपसे कम्युनिकेट करने में। चलिए यहाँ पर से क्या स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं, स्टेट। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर से चुन लेना है। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, चलिए मैं डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण, आपके क्या सिटी टाउन है या विलेज है, तो मैं यहाँ पर जो भी हो उस अकॉर्डिंग आपको सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद कौन सा कस्बा आपके आसपास लगता है तो उसको आप यहाँ पर चुन लीजिए और यहाँ पर अपना पिन कोड डाल दीजिए। चलिए मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर क्या, आई हैव ऑलरेडी डिक्लेयर दैट है, मतलब आपके ने जो भी ऊपर भरा हुआ है वो सब सही भरा हुआ है, इसलिए आप यहाँ पर डिक्लेयर कर दीजिए और चेक बॉक्स पर क्लिक कर दीजिए और क्या नेक्स्ट अगले पर क्लिक कर दीजिए। चलिए यहाँ पर कुछ नया, यहाँ पर आप क्या बैंक डिटेल मांगी गई हुई है ये, और यहाँ पर ये कंपलसरी नहीं है कि आप बैंक डिटेल अपनी खुद की डालें, आप किसी के भी अकाउंट की बैंक डिटेल यहाँ पर डाल सकते हैं। जिस यहाँ पे अपने भाई की या माता पिता की, आप जिसकी भी बैंक डिटेल यहाँ पर डालना चाहते हैं उस बैंक डिटेल को यहाँ पर आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, आप उसको डाल सकते हैं। तो अगर आपके पास अपना बैंक अकाउंट है तो अच्छी बात है, आप अपनी बैंक डिटेल डाल दीजिए। अदरवाइज़ आप अपने घर वालों में से या रिलेटिव में से किसी को भी डाल दीजिए। और जैसे कि ग्रुप डी में क्या हुआ था कि काफ़ी मॉडिफिकेशन ये बाद में आया था, तो काफ़ी क्या जो काफ़ी जो कैफ़े वाले बंदे थे, लोग थे, उन्होंने क्या अपना ही बैंक डिटेल डाल दी थी। तो क्या जिन बच्चों ने कैफ़े से अप्लाई किया होगा तो वहाँ पर क्या उनको दिक्कत आ जाने वाली है, क्योंकि उनकी फ़ीस जब रिफ़ंड होगी तो क्या वो उनके अकाउंट में चली जाएगी। इसलिए आप अपना ही या अपने रिलेटिव का, किसी को जिसको आप जानते हो उसी का ही अपनी यहाँ पर डिटेल डालने की, जिससे कि आपका जो भी रिफ़ंड हो वो आसानी से आपको मिल सके। तो चलिए मैं डाल देता हूँ यहाँ पर क्या, अकाउंट होल्डर का नाम आपको डाल देना है, जिसके भी नाम ये अकाउंट हो। तो चलिए मैं डाल देता हूँ यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नाम। चलिए अकाउंट होल्डर नाम डालने के बाद क्या करना है, आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल देना है। अकाउंट नंबर आप अच्छे सावधानी से देख कर टाइप कीजिएगा, जिससे कि दिक्कत नहीं हो। तो चलिए अकाउंट नंबर यहाँ पर दोबारा से पुष्ट करनी है उसकी, यानी दोबारा से उसको टाइप करना है। देखकर अच्छे तरीके से उसको टाइप करिए। और आप ये जो फॉर्म है आप अपने मोबाइल नंबर से मोबाइल से भी भर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होती है। आप आसानी से मोबाइल से भी भर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर IFSC कोड भी डालना है। तो आप IFSC पासबुक में ही लिखा रहता है, वहाँ से आप देख सकते हैं।
तो यहाँ पर आप अपना IFSC नंबर डाल दीजिए। और ये आजकल तो बहुत ही ज़रूरी हो गया है, लगभग सभी जगह आसानी से मतलब मिल जाता है अब। यहाँ पर आपको फिर से वही टाइप कर देना है, दोबारा उसकी पुष्टि यानी कंफर्मेशन दोबारा कर देना है। तो दोबारा आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। चलिए, टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको क्या है, फिर चेक बॉक्स में चेक कर देना, यानी कि मैं पूरा सत्यापित करता हूँ, ऊपर की चीज़ों को कंफर्म करता हूँ। यहाँ पर क्या करना है, बाकी आपको अपने खाता विवरण सहेजे यानी कि सेव अकाउंट डिटेल्स यहाँ पर क्या है सेव कर देना है आपको। और अब क्या आप ये नेक्स्ट अकाउंट आपको प्लेस पर क्लिक हो जाएगा। तो आपसे क्या करना है, आपको यहाँ भुगतान के प्रकार आप बैंक से भी पेमेंट कर सकते हैं और बैंक ऑफिस से भी पोस्ट ऑफिस से भी आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या बैंक ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद क्या करना है, पे नाउ, अभी भुगतान करें। तो चलिए आप अभी भुगतान कर दें यहाँ पर। तो अभी पेमेंट कर दें यहाँ पर, जिससे कि क्या है एक आपको आगे कोई दिक्कत ना हो लॉगिन करने के दोबारा। तो यहाँ पर क्या है, आपको स्टेट बैंक के पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, जिस भी आप ऑप्शन को चूज़ करना चाहें चूज़ कर सकते हैं। SBI को, स्टेट बैंक, अदर बैंकों को भी यहाँ पर डेबिट कार्ड, क्रेडिट या डेबिट कार्ड, अदर बैंक या जो भी आप क्रेडिट कार्ड जो भी आप चूज़ करना चाहें आसानी से चूज़ सकते हैं। बहुत ही ऑप्शंस हैं यहाँ पर। एक है अदर बैंक पेमेंट, SBI ब्रांच से भी अगर आप पे करना चाहें तो आप पे कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करना चाहूँगा, SBI बैंक डेबिट कार्ड यहाँ पर मैं चूज़ करना चाहूँगा। तो डेबिट, या चलिए यहाँ पर मैं डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पर फिर नया पेज आएगा, यहाँ पर मैं इसको कन्फर्म पर क्लिक कर देता हूँ। कंफर्म पर क्लिक करने के बाद दोबारा फिर से कंफर्म कर देना है इसको। तो फिर ये नए पेज में क्या है, रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो वहाँ पर आपको अपनी कुछ कार्ड की डिटेल डालनी होगी, जो काफ़ी प्राइवेट आपको रखनी है, शो नहीं करना है, तो उसको डाल देना है। चलिए, पेज अभी थोड़ा रिडायरेक्ट हो रहा है पेमेंट डिटेल के लिए। तो पेमेंट इंटरफेस में नया पेज यहाँ पर ओपन हो रहा है और अपनी पेमेंट डिटेल डाल देनी है। यहाँ पर आपको अपना डेबिट कार्ड ऑप्शन है, यहाँ पर अपना कार्ड नंबर डालना है आपको। यहाँ पर जो भी आपका कार्ड नंबर हो, ऊपर ही लिखा रहता है 16 डिजिट का आपका कार्ड नंबर होता है, उसको यहाँ पर डाल देना है आपको। यहाँ पर उसकी एक्सपायरी डेट जो भी हो, उसको एक्सपायरी डेट आपको यहाँ पर लिख देनी है। और ध्यान रहे, इसको आप काफ़ी प्राइवेट ही रखिए, किसी के साथ शेयर मत कीजिए, क्योंकि ये आपकी प्राइवेसी का सवाल है, इसलिए किसी के साथ शेयर मत कीजिए। चलिए आगे CVV नंबर डाल देते हैं एंड कैप्चा टाइप कर देते हैं, जो भी आपके डेस्कटॉप पर शो कर रहा होगा, या लैपटॉप जो भी आप यूज़ कर रहे हैं या मोबाइल, वहाँ पर कैप्चा डाल देना है। और क्या है, पे पर क्लिक कर देना है। प्ले पर क्लिक करते ही आपको क्या है, एक OTP आएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर। और याद रखें, उस मोबाइल नंबर को आप अपने पास ही रखें, जिससे कि जो आपका OTP आए तो आसानी से तुरंत आपको मिल जाए और कोई दिक्कत ना हो। चलिए, मैं OTP यहाँ पर आ गया है, यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। और OTP टाइप करने के बाद आपको मेक पेमेंट कर देना है। चलिए, मेक पेमेंट करने के बाद ये प्रोसेस हो रहा है, आपके क्या है, मेक पेमेंट हो गया है। और यहाँ पर क्या है, क्लिक हियर टू रिडायरेक्ट, आप रिडायरेक्ट तुरंत करना चाहते हैं, यहाँ पर 10 सेकंड बाद अपने आप ये रिडायरेक्ट हो जाएगा आपके फाइनल सबमिशन के लिए, आपको वहीं पर पहुँच जाएगा। चलिए, यहाँ पर देखिए पेज रिडायरेक्ट हो गया अपने आप। और यहाँ पर क्या है, आपको फ़ोटो अपलोड के लिए यहाँ पर पूछ रहा है। तो चलिए, मैं आपको यहाँ पर अपनी फ़ोटो अपलोड कर देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर फ़ोटो आपको कैसी अपलोड करनी है। यहाँ पर इसी प्रकार से फ़ोटो अपलोड करें, अदरवाइज और कोई भी फ़ोटो किसी भी प्रकार से अपलोड मत करें। जैसे कि यहाँ पर ये दिखाया गया है, यहाँ पर इस तरह की फ़ोटो अपलोड मत करें। और जो ये ऊपर दिया गया है, ये ऊपर ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ पर इसी तरह से फ़ोटो अपलोड आप करें। तो फ़ोटो अपलोड करने के बाद देखिए, यहाँ पर फ़ोटो अपलोड हो गई है। तो फ़ोटो अपलोड करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है, सबमिट करें। और क्या है, काइंडली रीड द एग्री एंड द इंस्ट्रक्शन। अच्छा, यहाँ पर आपको चेक बॉक्स पर चेक करना है। यहाँ पर आपको ये हर बार आपसे पूछता है, इसलिए क्योंकि आपसे कोई गलती ना हो, इसलिए आप यहाँ पर इसको फिर इसके चेक बॉक्स पर चेक करने के बाद आप सबमिट कर दें। और क्या है, यहाँ पर देखिए आपका पूरा कंफर्मेशन आपका पूरा हो चुका है। यहाँ पर आपका फॉर्म पूरा फिलअप हो चुका है। देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो गया। यहाँ पर डाउनलोड होने के बाद आप यहाँ पर इसको प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं इसका, या PDF आप अपने पास ही सेव करते हो। फ्यूचर में आपको कोई भी इसको अगर निकलवाना हो तो आप निकलवा सकते हैं। यहाँ आपको ये वीडियो, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप कोई सवाल हो, आपके मन में कोई डाउट हो, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
धन्यवाद।